प्रिपरेशन पे केम चलची एमसीक्यू क्वेश्चन कंप्लीट हो गला तो एंड पार्ट 1 रो न्यूमेरिकल कहिदिल तुमको प्रैक्टिस कर दे पई तो से सरी गला कि नहीं मते कमेंट सेक्शन में जणाओ जेमती तुमको कहितली कि मु वन शॉट वीडियो नै कि आसीबी फास्ट डुअल नेचर चैप्टर रो तुम एटी देखि पारतो डुअल नेचर चैप्टर वन शॉट वीडियो पळे आछी तो एटी हमें डिस्कशन कर दो पूरा चैप्टर विषय तुमको इंपोर्टेंट पॉइंट्स गुडा कहि देबी किछि एंड इंपोर्टेंट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस कोन कोन एतु रही पारे से गुडा पिले जणे देबी वीडियो को लास्ट पर्यंत देखो सब जिंस गोटे थर रे क्लियर हे जो पिले रिवीजन वन शॉट देखो लिखिछि सेति पई कि लास्ट मिनिट वन शॉट कोन पई ना रिवीजन ऑफ डुअल नेचर कंप्लीटली डुअल नेचर पिले आज सार दबा तो चलो एबे हमें स्टार्ट कर दबा रिवीजन पार्ट हमर डुअल नेचर फास्ट पिले देखो एटा हमें डिस्कशन करूचे कि हमरो कोन कोन सब डेफिनेशन से चैप्टर इंपोर्टेंट डेफिनेशन अछि सेही हिसाब रे हमें डिस्कशन करिया फास्ट देखो दिछु फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट काहा को जाय ना एमिशन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स फ्रॉम द मेटल सरफेस व्हेन लाइट ऑफ सुइटेबल फ्रीक्वेंसी एतले पडिबो इलेक्ट्रॉन एमिट होबा को हम कहचे फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट जो इलेक्ट्रॉन गुडा पिले एमिट हुए ताको फोटो इलेक्ट्रॉन्स को जाय फोटो इलेक्ट्रॉन्स ताको फोटो इलेक्ट्रॉन्स हम कहचे पिले देन इट देजी थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी बिले मिनिमम फ्रीक्वेंसी जति कि इलेक्ट्रॉन रिलीज होची ताको थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी कहा जाय मिनिमम एनर्जी को पिले हमें वर्क फंक्शन कहचे कि मिनिमम एनर्जी रिक्वायर्ड टू इजेक्ट और रिलीज वन इलेक्ट्रॉन से जो इलेक्ट्रॉन गुडा रिलीज होबो ताको स्टॉप करिया पे हमको जति कि नेगेटिव पोटेंशियल दरकार हुए माने इलेक्ट्रॉन टा नेगेटिव आ नेगेटिव की स्टॉप करिया माने रिपेल करबा आ गोटे नेगेटिव पोटेंशियल दरकार जोटा हम कहचे स्टॉपिंग पोटेंशियल आ जो इलेक्ट्रॉन फ्लो हेले पिले सर्किट रे गोटे करंट फ्लो होबो जोटा हम कहचे फोटो इलेक्ट्रिक करंट ताले फोटो इलेक्ट्रिक करंट रे भी गोटे मैक्सिमम वैल्यू थिबो मैक्सिमम वैल्यू का हम कहचे सैचुरेशन करंट जल्दी जल्दी यार स्क्रीनशॉट नै जाओ कि नले वीडियो को पॉज करके तमे ए जिंस लेखि की प्रैक्टिस करो लेखा प्रैक्टिस पिले बहुत इंपोर्टेंट जेमति तुम मानु कहितली बहुत कम टाइम रे सारिबा ए चैप्टर को पिले जते कम टाइम रे हे परिबा हमें वन शॉट वीडियो सार दबा देन आसला एक्सपेरिमेंटल सेटअप बारंबार कहिचे ए चैप्टर एटा बहुत इंपोर्टेंट पिले एक्सपेरिमेंटल सेटअप तो एक्सपेरिमेंटल सेटअप रे हम कोन करूचे एटी गोटे एमिटर प्लेट नउथिले देन एटी गोटे सोर्स थिला एस एटू लाइट आसी एटी पडुची देन एटी गोटे कलेक्टर प्लेट हम नेथिले डायग्राम भला बरे देखिताओ कोन डायग्राम करिया को पडियो पिले एटी गोटे एमिटर लगे दे देन एही मझी रे गोटे वोल्ट मीटर भी हम लगैतिले देन याकू कनेक्ट करथिले गोटे बैटरी सहित बैटरी नेगेटिव पॉजिटिव ए बडा तमे कर दे पारिबो तो एटा हे गला पिले हमर सर्किट टा तो एटी जेतले लाइट पडुतला हमर इलेक्ट्रॉन गुडा कोन होतले ना एटा जेतु पॉजिटिव पार्ट रे कनेक्ट करैछे तो ये कोन होबो ना इलेक्ट्रॉन गुडा याड सब अट्रैक्ट हेबे इंपोर्टेंट जिंस थिला एटी कोन ना एरो किछटा ग्राफ थिला जो ग्राफ गुडा मोइटी तुमको देखो जे फास्ट जिंस हला पिले गोटे इंटेंसिटी आ फोटो इलेक्ट्रिक करंट रो इंटेंसिटी आ फोटो इलेक्ट्रिक करंट जेतला में निजबा फोटो इलेक्ट्रिक करंट एटेला इंटेंसिटी ऑफ लाइट माने कोन होची ना जे सोर्स रो इंटेंसिटी होची एनर्जी पर यूनिट एरिया पर यूनिट टाइम ताले जेते एनर्जी होबो सेते अधिक इलेक्ट्रॉन रिलीज होबो लेट हम पाखरे एनर्जी अछि गोटे इलेक्ट्रॉन को रिलीज करा पे हम पाखरे एनर्जी दरकार 2 इलेक्ट्रॉन वोल्ट लेट ताले हम पाखरे 10 थिले 5 टा जीवो 20 थिले 10 टा जीवो एबळा पढिबो जेते अधिक एनर्जी होबो सेते अधिक इलेक्ट्रॉन रिलीज होबो आ करंट इक्वल टू हम जानि छे q इक्वल टू ne/t नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन बढ़िले करंट बढ़िबो तो सेति पय हम एडुटे स्ट्रेट लाइन पांती फोटो इलेक्ट्रिक करंट और इंटेंसिटी रो ग्राफ टा तो इंटेंसिटी और फोटो इलेक्ट्रिक करंट हला डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू ईच अदर सेकंड हम गोटे ग्राफ करबा जोटला प्लेट पोटेंशियल ए जो प्लेट टा लगैछे याकू लगैछे पॉजिटिव प्लेट पोटेंशियल सहित कोन होबो पिले प्लेट पोटेंशियल ले कोन होची पिले ना जते पोटेंशियल बढ़ेबा पॉजिटिव जेते अधिक होबो इलेक्ट्रॉन गुडा सेते जल्दी जल्दी अट्रैक्ट के आसीबे कोना इलेक्ट्रॉन ऊपर फोर्स टा इंक्रीज हे जिवो फोर्स जेतु इंक्रीज हे जिवो क्विकली आसीबे त माने एठी नंबर टा चेंज होबनी पोटेंशियल जेते करबा जो I इक्वल टू q/t हम कहूचे t टा पिले टाइम क्विकली आसी माने टाइम कमी जिवो टाइम कमी गले करंट टा बढ़िबो तो तारो ग्राफ करबा हमें दीटा इंटेंसिटी पई जदि हमें ग्राफ करबा ताले को बळा हबो एटी देखिबा एटी इंटेंसिटी 1 और इंटेंसिटी 2 जोटेला इंटेंसिटी 1 इज ग्रेटर देन इंटेंसिटी 2 एटेला फोटो इलेक्ट्रिक करंट y एक्सिस रे एटेला पोटेंशियल
एठी देखो पोटेंशियल जते इंक्रीज होबो टाइम टेकन बाय द चार्ज पार्टिकल टू मूव टू अदर साइड इलेक्ट्रॉन गुडा जल्दी जल्दी जिबे जल्दी गले करंट हला इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू टी जल्दी जाउछ माने टाइम कमी जाउछ करंट बढ़ी जिवो धीरे धीरे इंक्रीज हे जो गोटे मैक्सिमम वैल्यू देखो एठी जाउछ एटा कहजे सैचुरेशन एटा होछ पहिले सैचुरेशन करंट हला I1 रो सैचुरेशन I2 रो इंटेंसिटी सहित पहिले देखो एट ईच पॉइंट जो भी पॉइंट रे तुम देखिबो सब पॉइंट रे इंटेंसिटी जार अधिका तार करंट देखो अधिका पहिले एठी गोटे पिला देखो नेगेटिव वैल्यू आसिला नेगेटिव वैल्यू ताला स्टॉपिंग पोटेंशियल कोन एठी देखो करंट जीरो एठी करंट जाउची कोन जीरो करंट करंट रहिला y एक्सिस रे x एक्सिस रे वैल्यू हबो करंट रो जीरो जीरो करंट माने चार्ज पार्टिकल बिल्कुल भी मूव करूनी जोटा को हमें कहछ कोन ना स्टॉपिंग पोटेंशियल आ गोटे ग्राफ करिया पहिले फ्रीक्वेंसी सहित तीनटा डिफरेंट फ्रीक्वेंसी जदी हमें नबा फ्रीक्वेंसी सहित को भला वैरी करबो हमें एठी देखिबा इंटेंसिटी सेम पहिले सेम इंटेंसिटी एटी फोटो इलेक्ट्रिक करंट एटी हला पोटेंशियल बहुत इंपोर्टेंट पिले थोर एग्जाम पाई डुअल नेचर बहुत इंपोर्टेंट बहुत सारा क्वेश्चन पाइबो तमे लॉन्ग क्वेश्चन ही पाइबो 2 मार्क 3 मार्क रे भी क्वेश्चन पाइबो पिले एटा में तीनटा फ्रीक्वेंसी नैचे न्यू 3 न्यू 2 न्यू 1 हला एटा देन 2 एटा 3 एटा ए वाला थिबो ग्राफटा एटी हला पिले सैचुरेशन करंट सैचुरेशन करंट ताले सैचुरेशन करंट जेतु इंटेंसिटी सेम एठी इंटेंसिटी हमें कांस्टेंट रखुचे अलग अलग फ्रीक्वेंसी करछे एठी दीटा इंटेंसिटी नैथिले पिले तो सेति पई सैचुरेशन अलग अलग हबो जोटार इंटेंसिटी अधिका एनर्जी ता पाखे अछि तो अधिका इलेक्ट्रॉन आसी माने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन बढ़िले करंट भी बढ़ी जाउछि किंतु एठी इंटेंसिटी जेतु सेम रहउछि समस्तकर मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन जोटा सेटा कांस्टेंट सेति पई मैक्सिमम करंटटा जो सैचुरेशन करंटटा पिले कांस्टेंट किंतु फ्रीक्वेंसी अलग अलग हले एटा हमें करथिले स्टॉपिंग पोटेंशियल एठी भी हबो स्टॉपिंग पोटेंशियल 1 रो स्टॉपिंग पोटेंशियल 2 रो स्टॉपिंग पोटेंशियल 3 रो फ्रीक्वेंसी चेंज हेले पिले स्टॉपिंग पोटेंशियल चेंज हो जाए कारण फ्रीक्वेंसी पिले मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी को कंट्रोल करे एंड सी स्टॉपिंग पोटेंशियल को पिले कंट्रोल करे तो सबले मन रखिबो फ्रीक्वेंसी कंट्रोल्स फ्रीक्वेंसी माने कारो ना जो एक्सटर्नल रेडिएशन रो एठी जो करथिले जो सोर्स तार जो लाइट गुडा आसुची यार जो भी फ्रीक्वेंसी दिबो फ्रीक्वेंसी बिले कंट्रोल करछि ये केते स्पीड रे जिवे केते स्पीड रे मूव करिवे एंड सी कंट्रोल करछि स्टॉपिंग पोटेंशियल कना काइनेटिक एनर्जी जते अधिक हबो जेमति मु कहि पिले तुम घरु किछि गुटे जिंस किनिया पय पठेले कि जिंसटा किनिया पय तुम लागिवो 80 टका लागिवो जदि तुम 100 टका नेकी जाइछो तुम पाखरे 20 टका बळी पड़ला तो 20 टका तुम किछि भी खाइ देबो कुरकुरी खाइ देलो जहां भी चिप्स खाइ देलो कि कोल्ड ड्रिंक्स पी देलो किंतु जदि तुम 200 टका नेकी जाइछो पिले 120 रुपीस तुम पाखरे बळी पड़िबो 120 टका रे अधिका किछि गोटे खर्च कर दे परिबो एठी भी सेय भला कोन ना जो वर्क फंक्शन ता कांस्टेंट इलेक्ट्रॉन ता रिलीज होआ पई केतिकी एनर्जी दरकार होची सेटा बिले कांस्टेंट थाए हमें जत्ते अधिका एनर्जी दबा डिफरेंस ता पिले सेते अधिका बळी पड़िबो जदि इलेक्ट्रॉन गोटे रिलीज होआ पई मते दरकार 10 अमाउंट ऑफ एनर्जी मते 15 तमे दबो ताले मोर कोन 5 मो पाखे बळी पड़िबो तमे जदि 9 दबो बिल्कुल भी हबनी इलेक्ट्रॉन रिलीज कर परिबानी तमे जदि 20 दबो ऑलरेडी 10 बळी पड़िबो जेते फ्रीक्वेंसी अधिका त माने इनपुट एनर्जी ता सेते अधिका इनपुट एनर्जी जदि अधिका हे जाउछि बिले इलेक्ट्रॉन गुडा रिलीज हेबे अधिका एनर्जी रे जेते अधिका एनर्जी रे आसीबे हमकु सेते अधिका एनर्जी रे दरकार होची स्टॉप करिया पे जणे कबाटा खोला अछि सेपट जणे पुश करूची सी जेते जोरे पुश करूची तुमको भी सेते की जोरे पुड फोर्स देबाकू पड़िबो ताको अटकिया पे ताठू अधिका देले इजीली कर परिबो किंतु ताठू कम देले हबनी सेम जिंस पिले एठी भी होची इलेक्ट्रॉन गुडा जो रिलीज हेकी आछचंदी जेतिकी एनर्जी रे से माने आछचंदी एपटकू आमको एपट भी अपोजिट करिया पे माने स्टॉप करिया पे अपोज करले रिपेल कले हबो रिपेल कले ही से माने स्टॉप हेबे रिपेल करिया पे भी पिले सेतिकी एनर्जी दरकार हबो सेति पई एठी देखो पिले फ्रीक्वेंसी जेतले बढ़ुची कोन ना एनर्जी रो फार्मूला जानचे E = h न्यू एनर्जी इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू न्यू फ्रीक्वेंसी बढ़िले एनर्जी बढ़िले हमरो ताको स्टॉप करिया पे जो एनर्जी गुडा सी भी देखो धीरे धीरे बढ़ी जाउची न्यू 1 थिला न्यू 2 थिला न्यू 3 थिला कलर टिके चेंज कर दोची सो दैट तुम जानि परिबो ग्रेटर देन ता मझिरे अछि बोली ताले देखो न्यू 3 टा जेतु बडो
ताकू स्टॉप करया पे हमको अधिका पोटेंशियल दरकार तमे कहबे सर तो एटा ओरिजिन रु तो लेफ्ट रे अछि नेगेटिव वैल्यू नेगेटिव ले ता नेचर शो करूची कि इलेक्ट्रॉन को अपोज करया पई हमको नेगेटिव पोटेंशियल दरकार कोन ना नेगेटिव नेगेटिव रिपेल करिवे यदि पॉजिटिव था हमें पॉजिटिव देता पॉजिटिव पॉजिटिव रिपेल करिवे सेति पई बेले नेगेटिव हेची ताले ग्राफ गुडा पिले बहुत भलो भाबरे प्रैक्टिस कर दैथिबो तार कांसेप्ट गुडा जहा कहली ताकू टिके वीडियो देखि कि लिखि देबो नले प्रैक्टिस करिवा ताकू एइतर पिले तमे ग्राफिकल एनालिसिस रे क्वेश्चन पाई परिबो शॉर्ट क्वेश्चन 2 मार्क 3 मार्क रे डायरेक्ट ग्राफ दे पारे और डायरेक्ट जदि हमर थिबो लॉन्ग क्वेश्चन रे भी थिबो पूरा एक्सपेरिमेंटल सेटअप ता बुझिया पाई जोटी तमे ग्राफ फिगर करिवो ग्राफ गुडा एक्सप्लेन करिवे जहा कहले सेति की पाठ लिखि देले भी हमर भलो भाबरे मार्क रहिबो पिले नेक्स्ट जिबा एबे जोटा लॉज ऑफ फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट जहां सब रिजल्ट हमें पाइले एक्सपेरिमेंटल स्टडी रु ताको हमें कहचे लॉज ऑफ फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट फर्स्ट ला नो फोटो एमिशन बिलो थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी जेम तुम कहली मोर जदी इलेक्ट्रॉन रिलीज करा पे 10 एनर्जी दरकार होची तमे मते 9 दबो ताले हे परिबोनी केबे एटा भी से भला जदी फ्रीक्वेंसी ता हला मिनिमम फ्रीक्वेंसी हम पाकर अछि मिनिमम फ्रीक्वेंसी जति कि ताठो कम हे गले पिले हे परिबोनी तो थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी कमी गले फोटो इलेक्ट्रिक एमिशन केबे होबनी आ काइनेटिक एनर्जी ऑफ एमिटेड इलेक्ट्रॉन जो इलेक्ट्रॉन नो काइनेटिक एनर्जी माने मोशन होची मूव करूचंदी डिपेंड्स ऑन फ्रीक्वेंसी एटा देखो एबे जोटा तमन को बुझौतली फ्रीक्वेंसी इंटेंसिटी ऊपर डिपेंड करनी पिले इंटेंसिटी काइनेटिक एनर्जी ता इंटेंसिटी रे काइनेटिक एनर्जी डिपेंड्स अपॉन द फ्रीक्वेंसी ऑफ एक्सटर्नल रेडिएशन अब फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट प्रोपोर्शनल टू लाइट रो इंटेंसिटी जोटा ग्राफ हमें कोले कि स्ट्रेट लाइन वाला ग्राफ कोले फास्ट जो ग्राफ ता एट देखो स्ट्रेट लाइन थिला हमरो तो ये होची डायरेक्टली प्रोपोर्शनल अब फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट होची गोटे इंस्टेंटेनियस प्रोसेस और स्पोंटेनियस प्रोसेस जेते बेले भी सफिशिएंट अमाउंट ऑफ एनर्जी ताको मिलिला सेतेले से इलेक्ट्रॉन रिलीज कर दबो जेते बेले ताको सफिशिएंट मिलिनी से पर्यंत से रिलीज कर नथिबो तो जो मोमेंट रे ताको दरकार जेते के अमाउंट ऑफ एनर्जी ताको मिली गला से रिलीज करबा सेत में ताको इंस्टेंटेनियस और स्पोंटेनियस प्रोसेस बोली हमें कहूचे देन हमें जिबा पिले आइंस्टाइन फोटो इलेक्ट्रिक इक्वेशन बहुत इंपोर्टेंट पिले ए दीटा देखिथिबो भलो भाबरे जदी आइंस्टाइन ऊपर न्यूमेरिकल आसिला ग्राफिकल लॉन्ग क्वेश्चन आछो जदी ग्राफिकल 2 मार्क 3 मार्क आसी गला ये भी पिले क्वेश्चन देथिबो तो आइंस्टाइन फोटो इलेक्ट्रिक इक्वेशन ता कोन पुणी हमें देखिबा आमे जो पढिले एबे गोटे फोटोन जदी गोटे लाइट अछि लाइट रो फ्रीक्वेंसी जदी न्यू अछि तार ईच फोटोन रो एनर्जी होला h न्यू कि E इक्वल टू h न्यू हमें जानिछे वर्क फंक्शन होची बिले कोन ना वर्क फंक्शन होची केतिकी अमाउंट ऑफ एनर्जी दरकार होची हमको इलेक्ट्रॉन टाको रिलीज करिया पे मेटल सरफेस रु जेमति तुम कहली कि घरु जाइछे तुम जिंस किनिया पे 80 टंका रे जिंसटा अछि ताले 80 टंका हला पिले एटा हमर दरकार केते ना दरकार हमर 80 टंका किंतु घरे तुमको देचंती 100 टंका h न्यू हला बाहर पडुची मेटल सरफेस ऊपर एटी जदी गोटे मेटल सरफेस अछि एटू बाहर आछी लाइटटा एटा ला h न्यू याकू इलेक्ट्रॉन एठी जहा अछि इलेक्ट्रॉन रिलीज करे पई फाइनाइट अमाउंट ऑफ एनर्जी दरकार तो घरु तमे नैछ 100 टंका तमे जिंस किनिबो 80 टंका रे ताले आउ तो 20 टंका बळी पडिला से 20 टंका कोन हबो ना तमे किछि भी खर्च कर दबो तो एटा हला से बळा जिंस जहा बळी पडिला इलेक्ट्रॉन रो काम कोन ना से मूव करिवो मोशन हेले ताको हम कोजे काइनेटिक एनर्जी हाफ mv² किंतु एटी टिके पिले हमें चेंज करबा कौन चेंज करबा ना इटी मैक्सिमम ते लिखिबा एटा हला पिले आइंस्टाइन्स फोटो इलेक्ट्रिक इक्वेशन ताले h न्यू अमाउंट ऑफ एनर्जी हमें देले एइतिरु फाइनाइट अमाउंट ऑफ एनर्जी से इलेक्ट्रॉन रिलीज करिया पई यूज कर देला जेतिकी एनर्जी बळी पडिला सेटा को से कन्वर्ट कर देला काइनेटिक एनर्जी ताले पिले मैक्सिमम कोन पई मु लिखिली ना काइनेटिक एनर्जी रो फार्मूला ला हाफ mv max रो स्क्वायर मास ऑफ इलेक्ट्रॉन चेंज होबनी कांस्टेंट क्वांटिटी हाफ ता तो नंबर ताले जेते एनर्जी बॉडी बॉडी चलिबो कि जेते एनर्जी कमी चलिबो सब एनर्जी ता कोदरे कन्वर्ट हो ना वेलोसिटी ता सेही हिसाब रे चेंज होबो तो मैक्सिमम वेलोसिटी पिले हबो सेट टाइम फार्मूला लिखुचे हाफ mv max रो स्क्वायर याको पिले तमे रीअरेंज करके भी लिखि दे पारिबो कोन ना वर्क फंक्शन ता हमें लिखि पारिबा h न्यू नॉट हला थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी जेतु थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी ए वैल्यू टाको भी हमें एटी पुट कर दे परिबा ताले हे परिबो h न्यू माइनस h न्यू नॉट इक्वल टू हाफ mv max रो स्क्वायर एटा भी गोटे इक्वेशन ही पड़ला देन
आमे स्टॉपिंग पोटेंशियल हिसाब रे याको लिखि परिबा जोटा नेक्स्ट पेज रे करके देखौची तुम मानको आमे जानि छे स्टॉपिंग पोटेंशियल माने कोन स्टॉप करिवो काहाकू ना इलेक्ट्रॉन गुडा मूव करूची हाफ m v max रो स्क्वायर रे ताले पोटेंशियल आमे जानि छे चार्ज मल्टीप्लाई कर देबा तुम पोटेंशियल फार्मूला माने थिबो वर्क डन बाय चार्ज ताले वर्क डन हैला v * q चार्ज ऑफ इलेक्ट्रॉन मल्टीप्लाई कर देले एनर्जी गला ताले इक्वेशन आमे चेंज कर दे परिबा h nu minus h nu not equal to हमर जो हाफ m v max स्क्वायर थिला एठी ई जगह रे हमें e v not एठी लिखि दे परिबा ए जगह रे हम चेंज कर दे परिबा ताले हे जो एठी कदा ना e v not हे गला देन याको रीअरेंज करके लिखि परिबा पहिले v not equal to एपटू जदे डिवाइड कर दे परिबा ए टर्म टा एपटे अछि डिवाइड हेचिबो ताले h nu by e minus h nu not by e ताले याको देखिलो पहिले ए भला लिखि परिबा कि नाही v not equal to h by e हला कांस्टेंट सम कांस्टेंट a into nu प्लस और माइनस जहा भी दे परिबो एठी h e nu not सब कांस्टेंट ताले एटा लिखि देली b ताले एटा गोटे स्ट्रेट लाइन रो इक्वेशन विथ नेगेटिव इंटरसेप्ट हे गला जेना हम जानि छे y equal to mx plus c m हला स्लोप c हला इंटरसेप्ट ताले एठी जदि हम गोटे ग्राफ प्लॉट करिया पले ग्राफ ता ताले का भीतर करबा ना एठी हला हमर पोटेंशियल और एठी हला फ्रीक्वेंसी ताले ग्राफ ता पले ए भला जिवो कोन ना एठी स्टॉपिंग पोटेंशियल नेगेटिव एठी स्टॉपिंग पोटेंशियल हे गला एंड नेगेटिव देखो माइनस साइन एठी चने नेगेटिव इंटरसेप्ट तो नेगेटिव इंटरसेप्ट y एक्सिस को नेगेटिव पॉइंट रे इंटरसेप्ट करूची एंड एटा हला ऑब्वियसली न्यू नॉट जोटी 0 तो एठी स्लोप रु भी पिले तुम बाहर कर दे परिबो प्लैंक्स कांस्टेंट कना स्लोप ऑफ द ग्राफ हला m टा स्लोप ऑफ ग्राफ m जगह रे एठी हमर कोन अछि ना a जगह रे अछि h by e स्लोप ऑफ द ग्राफ कैलकुलेट कर देले h by e मल्टीप्लाई कर देले हे जिवो तो एटा हला पिले हमर आइंस्टाइन्स फोटोइलेक्ट्रिक इक्वेशन एति की पार्ट भलो भाबे पिले प्रैक्टिस कर दियो आउ टिके रहला डुअल नेचर पार्ट जल्दी जल्दी सार दबा डुअल नेचर कोन कहूची ना डुअल नेचर होची से कहूची पिले लाइट रो दीटा नेचर अछि गोटे वेव लाइक नेचर गोटे पार्टिकल नेचर सिमिलरली डी ब्रोगली कहले कि मैटर रो भी ताले थिबो ताले एठी वेव पार्टिकल डुअलिटी पळे आसले पिले जोटाला डुअल नेचर हम कहूचे एंड मैटर बोथ एग्जिस्ट वेव लाइक नेचर एंड पार्टिकल लाइक नेचर डी ब्रोगली कोन कहले फार्मूला h = mv h लैम्बडा इक्वल टू h by mv फार्मूला नै के आसिले देन इलेक्ट्रॉन पाई नै के आसिले ताले कोटेटा आसिला ठीक है शॉर्टली तो मानकु जणे दोची दैट इलेक्ट्रॉन कहया पुररु डी ब्रोगली को ठीक कहि दोची पिले जोटा तमे बुझि गले हम इलेक्ट्रॉन पाई यूज करबा हम जानि छे e इक्वल टू पिले h nu e इक्वल टू पुणे हम जानि छे m c स्क्वायर दिटा को इक्वेट कर देबा हमें m c स्क्वायर इक्वल टू h nu पिले देखिलो एठी हम जदी चेंज करि परबा h nu जगह रेला c by लैम्बडा गोटे सी कैंसिल कर दे परिबा हमें बोथ एटी सी गोटे कटि जिवो सी गोटे कटि गला पर हमर रिजल्ट कोन रहउची मास इनटू वेलोसिटी इक्वल टू h बाय लैम्बडा सो लैम्बडा इक्वल टू h बाय mc जोटाला फोटोन पाई गोटे पार्टिकल रो मास जदी m अछि v वेलोसिटी जाउची ताले एटाला मोमेंटम ताले हमर एटी करेस्पोंडिंग वेवलेंथ हो लैम्बडा हला h बाय p और h बाय mv एटा हला पले डी ब्रोगली रो डेरिवेशन केते जल्दी जल्दी हम कर दोछ देखो तुम भला भाबे प्रैक्टिस कर देले गोटे चैप्टर पूरा क्लियर हे जिवो इलेक्ट्रॉन ताल देखिबा कोन होची ना इलेक्ट्रॉन जतले मूव करथो गोटे इलेक्ट्रॉन हम नि जायछे तार काइनेटिक एनर्जी अछि काइनेटिक एनर्जी हम जानि छे हाफ m v स्क्वायर काइनेटिक एनर्जी ये जदी पिले मूव करथबो एटा हम p स्क्वायर बाय 2m लिखि दे परिबा ताले मोमेंटम p इक्वल टू केते हो 2m into काइनेटिक एनर्जी रो स्क्वायर रूट बस फार्मूला लिखि देबा सो लैम्बडा इक्वल टू कोन हे जिवो h बाय मोमेंटम थिला इटी फार्मूला तो मोमेंटम जगह हम कोन करबा एटा लिखि देबा स्क्वायर रूट ऑफ 2m into काइनेटिक एनर्जी तमे इठी भी पिले स्टॉपिंग पोटेंशियल वैल्यू लिखि दे परिबो h बाय स्क्वायर रूट ऑफ 2m कोन हम जानि छे काइनेटिक एनर्जी इक्वल टू तमु देखे दोची जोटी लिखिथिले एठी देखो काइनेटिक एनर्जी इक्वल टू e into v नॉट लिखिथिले सेम फार्मूला पिले तमे सेठी भी लिखि देई पारिबो एठी 2m e के जगह रे e into v नॉट एठी h रो वैल्यू 2 मास ऑफ इलेक्ट्रॉन चार्ज ऑफ इलेक्ट्रॉन सब वैल्यू गुडा पिले पुट कले वेवलेंथ ता पिले एभला आसे 150 by v रो स्क्वायर रूट एतिके एंगस्ट्रॉम जदी एठी स्क्वायर रूट न दबो एटा हि जाय पिले 12 पॉइंट एक्चुअल वैल्यू है 12.27 डिवाइडेड बाय v रो स्क्वायर रूट हेगला पिले पाठो
ताल देखो फार्मूला रिकैप टिके कर दबा फार्मूला रिकैप हैला डी ब्रोग्ली वेवलेंथ लैम्बडा इक्वल टू h by mv फोटोइलेक्ट्रिक इक्वेशन कि काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम इक्वल टू h nu minus h nu नॉट स्टॉपिंग पोटेंशियल हिसाब रे देखो फार्मूला हेगला इलेक्ट्रॉन नो फार्मूला हेगला टे स्क्वायर रूट टा एठी अछि हैला 2m ev हेगला देखो एठी जहा डिराइव करथिले 2m ev नॉट एठी तुमको v नॉट लिखि देली सेठी खाली v लिखा आइछि देन ए चैप्टर की पॉइंट्स हेगला कोन लाइट रो डुअल नेचर अछि वेव आ पार्टिकल रे भी से बडा अछि अब फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट पिले डुअल नेचर माने एठी पार्टिकल नेचर टाको एक्सप्लेन करौछि देन कोन इंपोर्टेंट क्वेश्चन हे परियो पिले इंपोर्टेंट क्वेश्चन लिखा आइछि एठी तमे स्क्रीनशॉट नै जाओ एति की चैप्टर भला भाबे प्रैक्टिस करो नेक्स्ट चैप्टर पिले मु नै के आसीबी तुम मानक पई एटम्स एंड न्यूक्लियाई रो वन शॉट नै के आसीबी जोटा बहुत जल्दी आसीबो रेगुलरली सब चैप्टर नै के आसी सो दैट तमे भला भाबे प्रैक्टिस कर दे पारो पिले वीडियो जदी भल लागुची लाइक करो शेयर करो सांग मानक सहित समस्त सहित शेयर करो एंड चैनल को सब्सक्राइब कर रखो 1K हे गले पिले आमे लाइव नै के आसीबा थैंक यू।